अगर तुम्हारा कम्यूट तुम्हें एक अंतहीन कहानी जैसा लगता है, तो बॉस तुम्हारे लिए एक जबरदस्त ट्रीट है। जापान की शिंकानसेन बुलेट ट्रेन्स ने इंडिया के मुंबई अहमदाबाद रूट के लिए ट्रायल शुरू कर दिए हैं। ये मस्त गाड़ियां 320 किलोमीटर पर एच की स्पीड से जूम कर सकती है, और पता है, इससे ट्रैवल टाइम घटकर सिर्फ 2 घंटे और 7 मिनट का रह जाएगा। 2026 तक पहली ट्रेन्स टेस्टिंग के लिए इंडिया में आ जाएंगी। ये प्रोजेक्ट जॉब्स, टेक ट्रांसफर और टूरिज्म को भी बूस्ट करेगा। तैयार हो जाओ इस बिजली की रफ्तार वाली राइड के लिए।